यार भाई कल शाम को बॉम्बे चौकों में बारिश कम हवा इतना ज़्यादा दिया है ना, जो हमारे मेस के साइड में जो चाणक्य कंप्यूटर अकेडमी है उधर का पीछे एक जैकफ्रूट का ट्री था, इसको गिरा दिया। देख सकते हैं आप भाई, इसको पूरा गिरा दिया नीचे से। वो सब उठा के दीवार में पड़ा हुआ है और उस साइड का छत में पूरा गिरा है। देखो पूरा गिरा दिया है भाई, पूरा उसको छत भी टूटा हुआ है, एस्बेस्टस है ना वो भी टूटा हुआ है, उस साइड पूरा गिरा है भाई। इतना हेवी हवा दिया था कल। आजकल का टाइम है ना भाई, हवा ज़्यादा देता है बारिश कम देता है, तो संभल कर रहना।